ये हुई ना बात, वो नहीं चाहिए, वो बहुत ज्यादा येलो भी बहुत ज्यादा है मम्मी। देखो ऐसा क्यों लग रहा है कि मेरी शादी होगी ना उस दिन भी ऐसा ही होने वाला है। मनीष मल्होत्रा के आउटफिट से भी बेटर होना चाहिए। Hi, what's up, you guys? Welcome back to my channel. Welcome back to another outfit from scratch video. You can see there's mehndi on my hands. That means it's a close one's wedding. I just made a haldi outfit for her haldi function. Wo nahi dekha hai to already dekh lo. That was a different outfit. We did a Pinterest inspiration, but today I'm back to creating another celebrity inspired outfit. Now for her wedding, it's a complete full function. Matlab main subah 1 baje se wahan pe hungi because she needs my help with things. And there is a muhurat at I think 5 o'clock. And matlab pura din का ही फंक्शन है। इट्स वेडिंग फॉलोड विद फेरास, फॉलोड विद रिसेप्शन एंड एवरीथिंग। सो इट्स अ वेरी लॉन्ग इवेंट वेर आई वॉन्ट टू वेयर ओनली वन आउटफिट एंड आई विल बी रनिंग अबाउट अ लॉट, हैविंग वर्क टू डू एंड एवरीथिंग। सो आई वॉन्टेड ऐसा आउटफिट जिसमें मतलब मुझे भारी ना लगे। सो आई डोंट वॉन्ट टू स्टिच अ लहंगा एंड आई डोंट वॉन्ट टू वेयर अ साड़ी और समथिंग दैट आई एम नॉट कंफर्टेबल इन। लहंगाज आर सुपर कंफर्टेबल बट अभी हमने हाल ही में 2 लहंगे बनाए हैं तो आई थॉट दैट आई विल स्टिच अनदर अनारकली एंड आई वॉन्ट समथिंग डिफरेंट ऑन द फिट। एंड आई वॉज स्क्रोलिंग थ्रू पिंटरेस्ट, that's when I came across this photo of Parimthi Chopra wearing an Anita Dongre outfit. I think the outfit is stunning. It's very appropriate for the occasion. It is perfect because isme dupatta bhi nahi hai, pant bhi nahi hai, kuch nahi chahiye tumko, but isko main full length jaisa banaungi. I will not make it, it's like if you see her image, it's ending slightly above her ankle. I might make this full length because later in the future if I want to like modify this, I can always like crop it and make like a lehenga alag, choli alag. So that's like a way to like re-wear my outfit later. But abhi ke liye I want to make this exactly like this. Like I love the fit, I love the full sleeves, the neck is ekdam sharp V and fabric bhi bahut acha hai. Abhi agar ye outfit mein you see na, the full work is on the lehenga. It's actually of course embroidered, but the fabric ka hi kamaal hai. Isme there's no lace, there's no extra anything that you can add and I don't really want to change up anything. The entire fabric needs to be that classy and that heavy to carry the outfit. It's a very elegant piece overall and I really like the fit of it. So I think it's very reception appropriate, very mixed cultural also. Like isko main koi bhi like different cultures ki shaadi mein pehen paungi and different functions mein pehen paungi. So I really really am excited to make this one. Abhi I'm going, it's 1:30 and her wedding is day after tomorrow. Of course we are doing this last minute once again, but my tailor to the rescue, he is going to make the outfit for me and he does a very good fast job, so that's why I like him. Because main to ek din pehle hi main jaagti hu ki mujhe banana hai outfit, but is time covid ke sath that's the reason I did not make the wedding outfit पहले से, because I didn't know also कि मुझे शादी में जाना होगा कि नहीं, you know, limitations थी and everything. But now for this outfit, I'm going back for fabric to glance fabrics because the fabric has to be spot on. I know in every outfit from scratch, I'll tell me कि fabric बहुत महंगा है, बहुत महंगा, and no doubt glance महंगा है. एक तो वो जहाँ एरिया में है उसका रेंट, उसका शोरूम वगैरह का भी वो कॉस्ट लगाता होगा, वो बार्गेन भी नहीं करता है. But the fact being that his quality and his diversity in fabrics that you have na, it's so good, so good. You guys, main na har jagah gayi fabric lene. Tumne video mein kabhi nahi dekha hoga, but main bachpan se apne outfit sila rahi hu mummy ke sath, and we've gone to Dadar, Kurla, which is that other market in Colaba Causeway, Mangaldas market, all these fabric stores and shops we've gone and udhar bhi milta hai, but na udhar samajh mein nahi aata. Itne bade bade thaan hote na that you need to be very patient and have a very good eye to understand के मतलब कहाँ से निकालना है. एंड फिर भी ना इट वोंट बी दैट एलिगेंट इफ आई विल, यू नो, इट्स नॉट वेरी डिजाइनर द फैब्रिक. लाइक ग्लांस के फैब्रिक्स में काम ही इतना अच्छा होता है ना कि तुमको कुछ भी एक्स्ट्रा ऐड करने की जरूरत नहीं होगी. इट्स नॉट स्पॉन्सर्ड बाय देम, नन ऑफ माय आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच वीडियोस आर स्पॉन्सर्ड बाय देम, इवन दो आई फील लाइक दिस शुड. मेरी चाबी क्यों नहीं लाई मम्मी? लुकिंग सो नाइस, थैंक यू. और आई वंडर यू अप्रिशिएटेड. I always appreciate when you dress well. Let me remove my mask and show my face. No. Hi. हर जगह मुंबई में खोद के रखा है. इधर से इधर जाने भी हमको कितना टाइम लग रहा है. और तुमको लगा तुम्हारा 10 रुपए की कॉइन में हो जाएगा हमारा? अच्छा हुआ गाड़ी नहीं लगी. हाँ अपन डिफेंडर. ये कितना रुपया मीटर है? 1895 है क्या भैया? बहुत महंगा बोल रहे हो. हर 2 दिन में आ जाती हूँ मैं कपड़ा सिलाने, तो भी तुम पहले एक बार तुम पहले पसंद कर लो. बट दिस इज गुड, राइट? दिस इज वेरी गुड, बट
तुमको इतना, so should we take different for the top portion and the, of course it will be too much for the both but overall. See that image, open the image. See in this, no, this down portion is very similar to this, this is, yeah I know, but then this is like handwork. Booty booty hand work ki mummy wo Anita do alag hai na, upar ka thoda alag, iska thoda close kaam hai, iska alag de sakte hai, but color same hona chahiye, thoda close work mein. इसमें है, इसमें हाँ वो ठीक है, मशीन वर्क है ऑफ कोर्स. सी मोर इनसाइड, डाई करने का स्कोप नहीं है मेरे पास. ये नीचे के पोर्शन के लिए मस्त है, बट ऊपर के लिए मेरे को मतलब ये थोड़ा स्प्रेड आउट है ना, ये चीज थोड़ा नजदीक है. बनारसी दे दूं? देखा बनारसी बहुत क्रॉस हो जाएगा, बनारसी एकदम पटके हो जाएगा. आई नीड समबडी एल्स, देयर इज अनदर गाय हु गिव मी अ लॉट ऑफ फीडबैक. ये हुई ना बात, है ना क्या ये ऊपर? हाँ, बट ये कलर सेम है क्या? वो लाओ जरा 19-20. नहीं भैया 20-31 भी नहीं चलेगा. ये बहुत आंटी स्टाइल है, सो दिस इज आउट. लाइक फूशिया ये नहीं है, ये तो बिल्कुल डिच. दूसरा वाला, मम्मी दिस गाय डजंट नो मच, वी नीड टू फाइंड अनदर वन. वो दूसरा बंदा कहाँ है तुम्हारा, वो जो दाढ़ी वाला? आप आ जाओ ना जरा, तो बहुत अलग हो जाएगा. कंटिन्यूएशन में नहीं जाएगा तो यही ले ले ना फिर, ये फुल आउटफिट के लिए. पर हो जाएगा ये फुल में, इसमें लेंथ में नहीं मिलेगा. ये खाली लहंगे की हाइट है, वो ना लहंगे की हाइट है, खाली स्कर्ट बनेगी. ये फुल नहीं, फिर अलग ही पैच उसको करना पड़ेगा, मतलब टॉप अलग होएगा, नीचे का अलग होगा. सो वी कैन टेक इन वाइट, ही गेट्स मी डाइड इमीडिएटली. ही गॉट माय अजहर, ही गॉट माय दुपट्टा. शबीर भाई कहाँ है? अपने को जो इसको कॉम्प्लीमेंट करे ऐसा इधर से लो ना, बिकॉज व्हाइट में वी हैव सो मच वैरायटी, वेयर एज व्हेन वी टेक द पिंक देन वी हैव लिमिटेशन. लाइक दिस पिंक इज नॉट मैचिंग ओनली, सी दिस टू पिंक्स आर नॉट मैचिंग. सो 19-20 नहीं चलेगा, अच्छा नहीं दिखेगा. उससे अच्छा ये लो और फिर ऐसा फटाफट से डाई करवा देगा. इसमें तुम बोल रहे हो ब्लॉक बॉक्स प्लीट बैठेगा जैसा वो इमेज में, कड़क नहीं है लेकिन ये फ्लोई फ्लोई है बहुत. तो उसको अंदर से वो करना पड़ेगा बेटा, मरकम डालना पड़ेगा. बकरम बकरम हाँ. तो ये डाउन पोर्शन के लिए, बट इसको कॉम्प्लीमेंट करने ऊपर आप कुछ और दिखा दो ना, डाई में बाद में करा दूंगी. इनमें से ऐसा कुछ दिखा दो गोटा के, गोटे वर्क में, व्हाइट में मैच, मिक्स एंड मैच के लिए डायबल फैब्रिक, क्योंकि पिंक तो नहीं हमको बैठ रहा है ना एग्जैक्ट. ये पिंक मेरे को बहुत अच्छा लगा, आई डोंट हैव दिस कलर आल्सो ना. यू डोंट हैव दिस कलर बट ओवरऑल फुल ड्रेस इट वोंट लुक वेरी दिस. It look good. Why you think it look OTT? मतलब over the over the top. Yeah. OTT मतलब over the top. हमको नहीं सूझ रहा है, खाली देख के आप थोड़ा help करो. To compliment या तो ये. But then I'll tell you one thing. तो dye करेगी ना तो भी थोड़ा बहुत 19-20 का color फर्क आ ही जाएगा. इससे अच्छा है ना तो इसी को लेके उसको बोलना ऊपर ऊपर. ये चीज अगर अपन ऊपर नीचे करेंगे तो बहुत OTT हो जाए, बहुत over the top होगा. क्योंकि ये जो है ना नहीं पर अच्छा लगेगा, रिच लगेगा, रिच लगेगा, रिच लगेगा. तो वन पीस शो आए. मेरा जो वाइट अनारकली था ना उसमें भी मैंने ऊपर नीचे अलग अलग फैब्रिक्स ली थी, तो ही वो एक डाइवर्सिटी आती है. व्हेन यू डू अनारकली ना, इफ यू सी हर्स आल्सो, इट्स दिस इज लाइक माय ग्रीन लहंगे वाला काम, ऊपर एकदम अलग, फिर बोटी बोटी का काम है और फिर नीचे भरियल है. तो ये अपने का गोटा कॉम्बिनेशन इज वन ओनली, सी या ऑफ कोर्स बिकॉज़ इट्स एन अनीता डोंगरी, शी स्टिच्ड इट. सो दिस नो दिस कलर विल नॉट गेट अगेन एग्जैक्टली द सेम. सो आइदर यू टेक अ कॉन्ट्रास्ट, अंडरस्टूड, और यू take from here only, make one full. Now your black, what is there, what you have taken from options, see is bought contrast materials, yellow or a fat, wo nahi chahiye, wo bahut zyada yellow bhi bahut zyada hai mummy, ye to kuch zyada hi ho jayega. Oh, to fir let's take this color in contrast, the mint green. Nahi yaar, mint green to parso bhi to mint green hi tha na approximately. So baby pink, then we have to take one white. Of the colors in this white. व्हाइट लेना है, व्हाइट लेवे तो अच्छा लगे. और येलो, या येलो आल्सो विल लुक नाइस. हाँ दिखाओ व्हाइट के, दिखाओ. हाँ वो भी अच्छा लग रहा है, बहुत भारी हो जाएगा लेकिन माँ, बट इसे वेडिंग है ना, ये ना डाई भी हो जाएगा. पर ये एग्जैक्ट व्हाइट नहीं आएगा ना, मतलब एग्जैक्ट शेड आएगा क्या? पिंक हाँ थोड़ा भी आ गया तो ठीक है मैडम. इससे अच्छा मुझे ये लगा, 19-20 वेरिएशन आएगा.
19-20 भी ना एक पीस वाला अनारकली बनाया वैसा तो दिखता है, समझ में आएगा, वही प्रॉब्लम या तो फिर वही ऑप्शन है कि आप इसका ही। हाँ, उसी का पूरा। अभी जो तुमने ब्लैक ऑप्शन से लिए मालूम है वो तो फुल वन पीस ही था ना बेटा, फुल सेम ही। इसको फुल ड्रेप करके दिखाओ ना, बट इसका पन्ना छोटा है मेरे को। अनुप्रिया वाज टेलिंग मी आई हैव नॉट डन पेस्टल, सो शी वाज लुकिंग एट पेस्टल। आई सेंट यू नो यस्टरडे सो मेनी कलर्स। I like the look of the Pariniti Chopra. This, if we could, we can take a different color maybe. Because I think that hot pink all over will be too much too for much. me, because I'm too tall. It'll literally be too eye catching. मेरी शादी नहीं है। Pastel is still more, and मैंने कोई pastel भी नहीं किया। I like this. This is now in trend. सभी आ सर्ची। अगर ये तेरे को पसंद आता है तो। This is now very much in trend. ये full overall बहुत ज़्यादा लगेगा। इसका लहंगे का खाली ब्लाउज बनाना होता तो अच्छा होता। It will look nice, but because if he'll do that with the work, no, then it will look like one piece only. If you take two different, वो नीचे का work नहीं आएगा, समझी? ये जो border है ना, ये border है ना, तो वो top पे नहीं आएगा। Top पे नहीं आएगा, वो तो मालूम है। हाँ। तुम बोल रही हो इसका ये कहाँ जाएगा, स्लीव्स पे? स्लीव्स पे नहीं, चेस्ट पे पूरा, जैसे यस, ये जो पट्टा है ना उसका, इधर जो पट्टा है ना वो ये आएगा। हाँ, वैसा वैसा ऐसा आएगा, और फिर उसके बाद वो ब्लॉक प्रिंट्स डाल के स्कर्ट स्टार्ट करेगा, और ऊपर का जो रेगुलर है अपना। नहीं समझी? समझी, मैं समझी। तुम बोल रही हो ये बीच में बेल्ट के जैसे। हाँ, यस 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 यस। नहीं, ये भी ड्रेप करके बता दो ना उसको, ऊपर टॉप ये डालो ना। ये नहीं अच्छा लगा मेरे को, इसमें से तुम थोड़े ऑप्शंस दिखा दो। नॉट लाइकिंग एनी। और बेबी पिंक ऑप्शंस है? येलो, दिस इज लुकिंग अ लिटिल टू मच। यू डोंट डू जस्टिस टू द फैब्रिक व्हेन यू मिक्स समथिंग लाइक दिस विद इट। 1895 कैसे बैठा होगे? अनारकली जैसा, बट ऐसा थोड़ा फ्रॉक टाइप, समझे ना तुम? अभी ये करिश्मा का है, मीटर इसमें से निकाल लूंगा, ठीक है? बाकी जो कपड़ा बचेगा, और ये जो है इसका आपको बेल्ट बना दूंगा। इसका बीच में बेल्ट बनाएंगे, और फिर बेल्ट बनेगा इतना चौड़ा बस। नहीं, ठीक चाहिए मेरे को। चौड़ा कितना रखोगे? अच्छा खासा चौड़ा दो। अबे इतना चौड़ा कहाँ पे लगेगा ये बताओ, पूरा बॉडी ढक जाएगी। नहीं नहीं, इतना पूरा चौड़ा नहीं, बट चार का तो लो, इधर इतना अच्छा खासा बेल्ट लो। इतना बहुत हो जा रहा है, मैं जो बता रहा हूँ ये देखो। मेरे को एकदम ना शार्प नेक चाहिए। हाँ, उतना ठीक है, उतना ठीक है, ठीक है ना? हाँ, इतना ले लो ना, यहाँ से बॉडी में आग जाएगा नीचे। हाँ। और ये जो बच रहा है यहाँ से, हाँ, यहाँ से बॉडी काटेंगे ऊपर का। हाँ, तो मतलब अभी इसकी नेक ना मेरे को ऐसी देना, एकदम स्ट्रेट ऐसा आप ब्रॉड देते हैं यूजुअली, थोड़ा आ जाएगा इधर। हाँ, नीचे के साइड बैक फ्रंट में। हाँ, और ये जो बॉर्डर बच रहा है स्लीव्स रहेगी नहीं रहेगी? आप स्लीव्स रहेगी ना, फुल स्लीव्स। ये बॉर्डर ले लूंगा, हाँ, कटिंग करके यहाँ से निकालूंगा, जो दूर और पे यहाँ से ये बॉर्डर लगा दूंगा, ठीक है? ठीक है, तो मतलब स्लीव की अभी ऐसा ली हूँ कि लेस वेस का कुछ नहीं, इसमें ही काम करना। हाँ, सब काम इसमें ही करना। नहीं, तुम अच्छा ही बनाते हो, तुम अपने काम में बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज मत करो। मैं शादी में एक दो घंटा लेट चली जाऊंगी, चलेगा मेरे को रात तक? ठीक है, हाँ कल रात तक चलेगा, परसों सुबह पहनने का। बट ऐसा करना कि फिर कुछ फिटिंग नहीं। अभी अनारकली का तो माप है ना तुम्हारे पास? हाँ ले लो तुम, माप का प्रॉब्लम नहीं है। बट देखो करिश्मा का जो पिंक अपन ने बनाए थे वो गाउन में कैसा आया ना फाइनली, वो फ्रॉक जैसा लुक, थोड़ा वैसा दो, क्योंकि इसमें ना दुपट्टा है, इसमें ना स्कर्ट है, मेरे को वो गेटअप आउटफिट का ही आना चाहिए। ऐसा बनाओ फिर अगली बार अपन इसका काट के लहंगा अलग, चोली अलग कर देंगे। 63 लंबा यार, ये बगैर हील, बगैर हील ही पहनूंगी, हील नहीं पहनने का मेरे को। फुल स्लीव नहीं फिट होगा वो कपड़े में, होएगा तो कर दो, वरना एल्बो तक ले लेना। अभी क्या बोलो तुमको, क्योंकि एल्बो तक लोगे ना अगर, तो ऐसा लगता है कि दुपट्टा चाहिए, कुछ कंप्लीट करने को चाहिए, बट मेरे को ये वन पीस ही चाहिए, सन दुपट्टे वगैरह का नाटक नहीं करने का, इसलिए बोल रही थी फुल स्लीव्स दो। फुल स्लीव्स का कपड़ा उतना होना चाहिए।
कपड़ा हम लोग के पास भी था नहीं, जितना था उतना हम लोग ने ले लिया तो था ही नहीं ना, अभी मैं खुद बनाऊं मुझे भी इसमें एडजस्टमेंट करना है। प्लाजो में जो अभी आपने दिया था कितना कम फैब्रिक था, बना दिए ना बस उसी को कारण नहीं बोलते समझे ना। डे 2 तुम्हारे काम पे मेरे को पूरा भरोसा है, बट अभी बहुत लेट हो गया था। तुम आज आ रहे हो कि कल आ रहे हो? सुबह मुझे 9 बजे आप फोन कर देना। 9 नहीं भाई, तुम 8 बजे आ जाओ। कुछ हुआ तो इधर पूरा खोद के रखा है, तुमको वापस आने जाने में भी फिटिंग में टाइम लगेगा। फिर मेरा भी टेलर ना मेरे जैसा ही हो गया, अभी उसको भी लास्ट मिनट काम करने बहुत मजा आती है। कल दिया था उसको फैब्रिक मैंने इस उम्मीद में कि उसको 48 आवर्स तो मिले, बिकॉज 48 आवर्स इज वेरी गुड फॉर हिम एंड ही डज अ फैब जॉब इन 48 आवर्स। तो भाई साहब ने आज सुबह 12 बजे, आज दोपहर 12 बजे शुरू किया काम, एंड बिकॉज इट्स जॉर्जेट द मटेरियल दैट आई हैव टेकन, द मटेरियल इन द फोटो दैट परिणीति चोपड़ा इज वेयरिंग इज एक्चुअली ब्रोकेड, जिसपे हैंड एम्ब्रॉयडरी किया है। बट ब्रोकेड अगर हम खरीदने जाए तो वो हैंड एम्ब्रॉयडरी के साथ नहीं मिलता, यू गेट द प्रिंट थिंग ऑन ब्रोकेड विच वुड नॉट गिव द सेम गेट अप एंड फन, इट वुड लुक अ लिटिल ओल्ड स्कूल एंड वेरी बनारसी टाइप्स। सो मुझे वो थोड़ा गोटा पट्टी वाला वर्क चाहिए था, तो वो तो जॉर्जेट में ही मिला, और जॉर्जेट इज अ वेरी हैवी फैब्रिक, सो द फैब्रिक इज फॉलिंग, वो जितनी बार वो बॉक्स प्लीट बिठा रहा है वो गिर रहा है, सो दैट्स द प्रॉब्लम ही इज हैविंग ही टोल्ड मी। सो दैट्स द रीजन अभी वो कल आएगा, कल सुबह शादी है और वो कल मेरा फैब्रिक आउटफिट लेके आआएगा। वेरी गुड, होपफुली मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है कि मेरी शादी होगी ना उस दिन भी ऐसा ही होने वाला है कि मेरा लास्ट तक आउटफिट नहीं होगा, होपफुली ऐसा ना हो। बट मुझे से बहुत अंदर से फीलिंग आई, मालूम है आज जब उसने बोला ना कि कल सुबह आपके निकलने से पहले मैं आउटफिट लाके दूंगा, मेरे को ऐसा फ्लैश हुआ कि आई फील लाइक ऑन माय वेडिंग डे आल्सो माय डिजाइनर विल टेल मी कि इन द मॉर्निंग आई विल कम एंड गिव यू द आउटफिट, आई विल लाइक ओके आई विल जस्ट मेक डू विद इट। फिंगर्स क्रॉस्ड एट दिस पॉइंट हम अजहर पे भरोसा करके सो जाएंगे, है ना फजू? यस फजू, वी विल स्लीप एनी टाइम, कम अप, कम शिपी टाइम, come shippy time. Day 3. Hi guys, it's the day of the wedding and my tailor has still not come with the outfit. It is 10:45. I had to be ready by 11:30 in all possibility because Krishma wants me at her wedding at 1 o'clock only in the morning because I need to help out with her makeup and you know just overlook everything. And of course my tailor is not here and abhi tak outfit nahi aaya hai. तो मुझे बहुत डर लग रहा है कि अगर एक भी फिटिंग हुई ना यहाँ की वहाँ तो वो पॉसिबल नहीं होगा, जैसा आउटफिट होगा वैसे ही मुझे पहनना पड़ेगा। नाउ आई रियली रियली होप ही इज मेड इट वर्क बिकॉज ही इज जस्ट मेड दिस इन लाइक, कल 12 बजे शुरू किया था दोपहर को उसने, अगर रात को 12 बजे भी खत्म किया होगा तो 12 घंटे में ही इज पुल्ड इट ऑफ। नाउ इट जस्ट हैज टू बी परफेक्ट, आई कांट हैव इट नॉट बी परफेक्ट बिकॉज द आउटफिट इटसेल्फ द फिट एंड ऑल इज इम्पॉर्टेंट इन दिस वन, बिकॉज दुपट्टा वगैरह कुछ भी नहीं है इस पे, आई एम कीपिंग एवरीथिंग मिनिमलिस्टिक, द फैब्रिक वॉज गोइंग टू बी द स्टार ऑफ द शो एंड आई रियली होप ही इज नॉट मेस्ड अप, लाइक आई रियली रियली होप मेस्ड अप तो आई डोंट थिंक ही एवर मेसेस अप माई आउटफिट, बट लाइक अगर फिटिंग का भी इधर का उधर थोड़ा भी हुआ ना तो देयर इज नो स्कोप। मैं सुबह 8 बजे से उसको चेज कर रही हूँ और अब जाके 10:45 ही इज डाउन माई बिल्डिंग एंड ही इज कमिंग अप। बोलो घर पे दरवाजा तो कौन बंद कर है, तो तुम बोल, घंटी तो बजाओ। अच्छा तुमको दरवाजा नहीं मालूम? मालूम ही नहीं पड़ रहा है, इससे किसी ने सुना ही नहीं है, बाहर नहीं लिखा है क्या? अगर तुम्हारे 8 अभी बज रहे, अभी ये आउटफिट ना ये मनीष मल्होत्रा के आउटफिट से भी बेटर होना चाहिए, मैं तुमको बोल रही हूँ। नहीं वो एक का इधर का उधर भी हुआ ना तो अपने पास स्कोप नहीं है फिटिंग कराने का। 11 बजे मेरे को निकलने का था, काम तो परफेक्ट या काम परफेक्ट है। चलो बार मैं देख लूं, अनुप्रिया ला रही है जूलरी, माँ अंदर आ जाओ, आई शो यू गाइज द आउटफिट इज लुकिंग लाइक। सो दिस इज द फुल लुक ऑफ द आउटफिट, ऑफकोर्स आई गिव यू अ बेटर व्यू वंस आई एम फुल्ली ड्रेस्ड, बट द वे आई आस्क्ड बिकॉज हमारे पास इतना फैब्रिक नहीं था कि हम फुल स्लीव्स कर पाए जिस तरह वो इमेज में था, सो वी डिड लाइक एल्बो तक का स्लीव्स, वो जो नीचे पट्टा था वो हमने इधर लिया है एंड एल्बो पे, एंड आई टुक अ वेरी deep neck but straight cut, so if you bend it all like this you won't have that problem because it's straight cut, it's not a wide neck. Usually whenever I take deep necks I take wide,
बट ये गला एकदम स्ट्रेट है सो इट डजंट गिव यू अ वेरी इट गिव्स अ वेरी क्लीन लुक. बैक पे भी कुछ भी नहीं किया है. बैक इज ऑल्सो फुल्ली पैक्ड बिकॉज द फैब्रिक इन इट सेल्फ इज स्पीकिंग लाइक द फैब्रिक इज सो एलिगेंट एंड सो लाइक भरा हुआ. या इट्स अ वेरी रिच फैब्रिक दैट यू डोंट फील द नीड टू डू मच या एड ऑन एनीथिंग. लाइक इट केम ओनली विथ लेस एंड एवरीथिंग का काम ऑल डन अप. सो या आई थिंक आई एम वेरी वेरी हैप्पी विद द फिट. एंड साइड में जिप डाली है इसमें. एक साइड पे कोई साइड पे जिप है. बाकी इन इट सेल्फ इट्स लाइक अ वन पीस. एंड इधर से वी हैव डन बॉक्स प्लीट्स इन द परिणीति आउटफिट. शी हैज हर प्लीट्स राइट फ्रॉम हियर बट देन शी इज लाइक रियली स्लिम सो दैट फुगावा इफेक्ट लुक्स गुड ऑन हर. आई एम वेरी टॉल इन माई स्ट्रक्चर सो ही इज गिवन मी कैन कैन ओनली नीचे. सो ओनली नीचे की लोअर थर्ड्स में दस कैन कैन. ऊपर दस नो कैन कैन और एनीथिंग. द प्लीट्स आर फ्रॉम हियर सो इट गिव्स मी अ गुड बॉडी फिट ओवर हियर. And then there are pleats. And there's a lot of ghera to this outfit. So, I can twirl around and do my thing. Yo. For the ring, fingers, you want the ring? I have my ring. You will give me one more. You want them. Otherwise, which one you're giving? Give your watch now. Not this one. I'll give you Michael Kors. Huh, okay. And I'll give you the ring, the diamond ring. Huh, okay. What do you all think, guys? I will get fully so, dressed. The ring is borrowed feathers. Huh? Huh? The ring is borrowed feathers. Everything is borrowed feathers. Outfit from scratch number 6. This one has definitely been a ride. I did not think this outfit was coming through till the very last, and definitely my tailor came through. This outfit in total I think has costed me a lot of money. 8,600 was my material, 3,500 is what my tailor took, and that is it na? Yeah. Aur kuch nahi. To kitna hua? 8,600 plus 3,500, roughly 12 grand is what 12,600. Yeah, it's worth it. It's definitely a statement piece and I see myself wear this a lot, and later we can like split it and make it like lehenga choli and all. And in itself it's such a bomb piece, so the fabric was definitely a good choice. And acha hua isko matlab mix and match nahi kiya because it's an eye catcher and it just ties very well with the entire look. Let me know in the comment section what did you guys think about the outfit. It was not completely like the Parineeti Chopra one, but definitely inspired by that. So huge props to the Anita Dongre outfit that we were inspired by. If you like this video, don't forget to give it a big thumbs up. For today's video, Sara Sport Shoutout goes to Jennifer Liu. Thank you so much for watching and supporting my channel. If you want to be a part of next video, Sara Sport Shoutout, you know what to do. Hit that subscribe button, bell icon right next to it, and also leave a comment down below saying #SaraSquad. And you get a chance to be a part of my next video, Sara Sport Shoutout. I will see you guys very soon in another video. Bye guys, love you.